एक घने जंगल में दो तोते रहते थे। एक तोता बहुत ही मीठी बोली बोलता था, जबकि दूसरा हमेशा कड़वे और बुरे शब्द बोलता था। एक दिन एक ऋषि उसी जंगल से गुजर रहे थे। उन्होंने मीठे बोलने वाले तोते को देखा और उसकी मधुर वाणी से बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने उसे अपने आश्रम में ले जाकर पाला। कुछ समय बाद एक शिकारी जंगल में आया। कड़वे शब्द बोलने वाले तोते ने उसे देखकर चिल्लाना शुरू कर दिया, पकड़ो पकड़ो, मारो मारो। शिकारी उस तोते की बात सुनकर डर गया और वहां से भाग गया। दोनों तोतों की किस्मत बदल गई। एक को उसके मधुर शब्दों के कारण प्यार और सम्मान मिला, जबकि दूसरे को उसके कड़वे शब्दों के कारण डर और अकेलापन।